मोहित जी, आज हम आपके लिए शायरी का वीडियो लेकर आए हैं। जब दिल तुझको याद करता है, जब दिल तुझको याद करता है, तू मेरे जिस्म से गुजरता है, तू मेरे जिस्म से गुजरता है। आंखों में क्यों रखा हुआ है तू, आंखों में क्यों बसा हुआ है तू, सांसों में क्यों रुका हुआ है तू, सांसों में क्यों रुका हुआ है तू। मोहित जी, आज हम आपके लिए रिंगटोन का वीडियो भी लेकर आए हैं।